भी ट्रक देखा होगा तो आपको पता होगा कि ट्रक के 2 टायर ऐसे होते हैं जो हवा में लिफ्ट होते हैं। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि इनका कहाँ यूज़ होता है? तो आपको ये जानकर हैरानी होगी कि ये जो एक्सल होता है वो दोनों टायर को लिफ्ट करता है और ये ट्रक का ड्राइवर ऊपर और नीचे दोनों तरफ लिफ्ट कर सकता है। ट्रक का ड्राइवर इस टायर को तभी लिफ्ट करता है जब ट्रक में कम लोड होता है, और जब ट्रक का लोड ज़्यादा होता है तो वो उसे नीचे डाउन कर सकता है। इससे ट्रक का फ्यूल भी कम वेस्ट होता है और टायर ज़्यादा चलते हैं।